And guys, if you are a new MythPat fan on this channel, please subscribe to this channel, support this channel, like this video, share this video, comment down below कि कौन सी और MythPat की वीडियोस पे हम रिएक्ट कर सकते हैं. Hello, hey, what is up guys? It's your homie back with another reaction video. और आज का जो रिएक्शन होने वाला है गाइस, वो होने वाला है MythPat की न्यू वीडियो के ऊपर, जहां पे उसने टाइटल दिया है स्नीजिंग 500 times in one video. और वीडियो का लेंथ है ओनली 6 मिनट्स. तो क्या इसमें सिर्फ स्नीजिंग होने वाली है या कुछ हमको बताया जाएगा या कुछ और है? एंड MythPat is one of the unique creators around the YouTube platform, especially when it comes to India. So I'm very much excited to go ahead and check कि इसमें क्या होने वाला है MythPat की तरफ से, क्योंकि उनका जो हमेशा टॉपिक रहता है वो हमेशा कैची रहता है, और उनकी जो वीडियो रहती है वो समथिंग एल्स निकल जाती है और अच्छी वाइब्स देके जाती है पूरे दिन में. तो यस, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम रिएक्शन शुरू करते हैं ऑन द न्यू वीडियो ऑफ MythPat. हेलो, माइक चेक. कुछ महीने पहले मुझे सनरेबी का मैसेज आया था. वो मुझे 4 मिलियन सब्सक्राइबर्स के लिए कॉन्ग्रेचुलेट कर रहा था. उसने उस मैसेज में लिखा था कि इस साल हमारे 5 मिलियन सब्सक्राइबर्स होने चाहिए. ये पढ़कर मैंने मजाक में कह दिया कि इस साल हम लोग 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स करेंगे. पर ये मजाक मेरे लिए एक चैलेंज बन गया था. आई डोंट नो कैसे, पर हमने एक्चुअली 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर दिए. ये साल ओके गुड. ओके मैं मास्क पहन लूं क्या? मस्त है ना एकदम. तो जब ये साल चालू हुआ था तब मेरे कुछ 8 लाख सब्सक्राइबर्स थे, और साल के एंड में 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स. 2020 मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट साल था. जो भी मुझे चाहिए था, जो सपने मैंने देखे थे. लाइक ये मेरा वॉलपेपर है, वो क्यूट बच्चा मैं हूँ. इसको हमेशा से फेमस होना था. जब मैं स्कूल में था, कॉलेज में था, तब से मुझे कभी भाव नहीं मिला था. किसी ने मुझे भाव नहीं दिया था. पर अभी इतनी बड़ी पैटीज की आर्मी हो गई है. जब मैं बाहर जाता हूँ, लोग मुझे मिलते हैं. थोड़ा थोड़ा मैं फेमस बन गया हूँ. सो अच्छा लगता है. इसलिए मैंने ये वॉलपेपर रखा है. ये मुझे याद दिलाता है कि इसका सपना था फेमस होना, और मुझे वो सपना पूरा करना है. इतनी सारी चीजें हुई पिछली साल पूरा 2020 चला गया, लेकिन मैं हिंदी ठीक से सीखा नहीं. मैं हमेशा सोचता था कि मुझे एक बार बस टीवी पे आना है, चाहे वो 5 सेकंड के लिए क्यों ना हो. वो सपना इस साल 3-4 बार आ गया. मैं सब यूट्यूब स्ट्रीमी अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट हुआ था. कैरी मिनाटी, तन्मय भट्ट, जाकिर खान, आशीष चंचलानी, अभिषेक बच्चन, ये सबके साथ मैंने कुछ वीडियोस किए. Hi. Just before we start, I want you both to know we know where you live. Even I know where you live. जिन लोगों को मैं 3-4 सालों से फॉलो कर रहा था, उन लोगों के साथ आज मैं वीडियो बना रहा हूँ. ये कैसे हुआ मुझे मालूम नहीं. 2017 में रास्ते पे चलते चलते मैं बियर बाइसेप से मिला था. मेरे हाथ तभी कांप रहे थे. मैं बियर बाइसेप का बहुत बड़ा फैन था. उसके पॉडकास्ट में बहुत टाइम से देखते आ रहा हूँ, और मैं हमेशा सोचता था कि क्या मैं कभी बियर बाइसेप के पॉडकास्ट में जा पाऊंगा, और वो सपना भी पूरा हो गया. जब मैं 10th स्टैंडर्ड में था ना, यानी कि 2013 में, तब मैं क्वेबल कॉप को देखता था. मेरा सबसे फेवरेट यूट्यूबर था क्वेबल कॉप. मैं दिन भर उसके वीडियोस का इंतजार करता था, उसको देखता था. लाइक मैं उसका बहुत बड़ा फैन था. तभी मैंने सोचा नहीं था कि 2020 में क्वेबल कॉप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करने लगेगा. इतनी क्रेजी चीज हुई है ना. हमारे चैनल पे 1 बिलियन व्यूज कंप्लीट हुए. 100 करोड़ व्यूज. अमिताभ बच्चन जीतने वाला है. हम लोग इस साल YouTube के टॉप ब्रेकआउट क्रिएटर्स में आए थे. इतनी एपिक चीजें हुई ना इस साल, इसलिए थैंक यू सो मच. हाँ, तुम लोग ने जो सपोर्ट दिखाया ना भाई, कड़क सपोर्ट दिखाया भाई. आई नो मैं वीडियो बहुत स्लोली डालता हूँ. मैंने कुछ वीडियो शूट किए. नहीं, चीख मत. नहीं चीखा. मैं बहुत चीख रहा हूँ. मेरे एसी भी चालू है. डोंट वरी, कुछ हुआ नहीं है मुझे. मैं हूं न्योन मैन, और आज हम बात करने वाले MythPat के बारे में. तो रिसेंटली एक खबर में पता चला है कि MythPat को हो चुका है कोरोना. मैं जाता हूँ. मैं नाक काटने वाला हूँ आज. मैं बहुत कम वीडियोस डालता हूँ, लेकिन मैं और वीडियोस डालूंगा. बहुत अच्छे वीडियोस आने वाले चैनल पे. 2021 का सबसे बड़ा वीडियो, यूट्यूब इंडिया का सबसे बड़ा वीडियो मैं बनाऊंगा. अगर मैं चीखना कम करूँ तो मुझे तुम सब लोग के आशीर्वाद की जरूरत है. आशीर्वाद रहे. बाय द वे, नीचे कमेंट्स में लिखना तुम लोग का न्यू ईयर रेजोल्यूशन. मैं भी मेरा लिखने वाला हूँ, तो देखते तुम्हारा क्या होने वाला है. और अभी मैं चलता हूँ, और मैं मिलता हूँ तुम लोगों से अगली वीडियो में. तब तक के लिए बाय बाय.
ओके तो ये इसमें सिर्फ जो है 4 से 5 बार स्नीजिंग की गई है, बट 500 टाइम्स बोला गया है मिथपैट की तरफ से। बट जितना जोर से वो छींक रहे थे ना 5 बार, ऐसा लगा कि वो 100 टाइम छींक चुके हैं। बट yes, once again, jokes aside, achievements of Mythpat, within the last year, 2020, 8 lakhs to 6 million in just 12 months is something which is definitely amazing, इसके ये करने में कितनी मेहनत लगी है, we all know, we are his fans, we all know कि कितनी मेहनत लगी है, कितना यूनिक कंटेंट दिया गया था when there was a lockdown, कितना एंटरटेनमेंट दिया गया था यार थ्रू गेमिंग्स। कितना टैलेंट है यार मिथपैट के अंदर, whenever it comes to anyone's mimicry in the Bollywood, but अमेजिंग यार, मजा आ गया ये वीडियो देख के। इसमें बताया गया है कि उसका ड्रीम क्या था, उसकी अचीवमेंट्स क्या थी, उसका गोल क्या था ऑफ 2020, एंड उसका 2021 में गोल क्या है, टू मेक वन ऑफ द बेस्ट वीडियो ऑफ यूट्यूब इंडिया और ऑन यूट्यूब, and I'm sure if he is thinking about that thing, he's definitely gonna achieve it, and we all are with him, and we are gonna make sure that if there is any video coming out this year from Mythpat, we are gonna support him, we are gonna love that video, and definitely that can be a very unique video by him. So yes, next video आने तक you guys take care, bye bye, shabak hai.